Back from the dead. Back from the dead. अस्सलाम वालेकुम। क्या बोलते भाई लोग, सब खैरियत? भाई माशाल्लाह ये मेंढे हैं और फुल क्वालिटी में बच्चे हैं ये माशाल्लाह। और ये देख सकते हैं आप, कजला लोग मार रहे हैं माशाल्लाह। ब्रीड में ये कच्ची होते हैं, कच्ची के हैं। दुम झालर चेहरे देखें आप बच्चों के, बहुत ही खूबसूरत है माशाल्लाह। और खाने के भी बहुत ज़ोरदार है माशाल्लाह ये दोनों। आप ये देखिए माशाल्लाह, दुम भी ऐसी लग रही है इनकी कि पांचवा पैर लटका हुआ है। देखें आप माशाल्लाह। और दोनों कजले हैं ये, फॉर सेल है। जिस भाई को भी पसंद आ रहे हैं तो वो मुझे कांटेक्ट करे या मैसेज करे। और ये फॉर सेल हैं। इनकी जो डिटेल है, ये भी 4 से 5 महीने के बच्चे हैं अभी ये, और काफ़ी अच्छे हैं माशाल्लाह दोनों। काफ़ी अच्छे और काफ़ी लेंथ में हैं दोनों बच्चे। और बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह। और अज्जू गोट फार्म पे पहली मर्तबा इतने लुक वाइज बच्चे आए हैं मेंढों के। और आपसे बोलूं तो मतलब अज्जू गोट फार्म पे पहली मर्तबा आए हैं, क्योंकि माशाल्लाह ये लुक वाइज हैं, खूबसूरत हैं। और अभी कम उम्र के बच्चे हैं ये दोनों। तो ये मुझे भी पसंद आए और उम्मीद है कि आप लोगों को भी पसंद आएंगे इंशाल्लाह। और काफ़ी अच्छे बच्चे हैं दोनों। और सबसे अच्छी बात ये है कि ये खाने के बहुत ज़ोरदार हैं माशाल्लाह। आप लोग लुक वाइज देख सकते हैं इन्हें दोनों को। दोनों का लुक देख सकते हैं आप। और ये दोनों भाई हैं। तो दुआ की दरख्वास्त, जिस भाई को भी पसंद आ रहा है, तो जिस भाई को भी पसंद आ रहा है वो मुझे कॉल करे और लाइक